हेलो SK इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। दोस्तों इंटेक्स का मेरे पास होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए, जो कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर भाई उसने खोला था, देखिए मैं प्रॉब्लम में बताऊंगा। उसने खोला था, सारी चीज़ करी, देखी उसने, मतलब कस्टमर ने इतना देख लिया कि भाई फूक वुका ना रहा कुछ, उसने देख लिया कि भैया बंद है। तो इसका पहले मॉडल नंबर देख लीजिए, IT 10500 है। तो इसमें समस्या है, ये बिल्कुल भी साउंड में मतलब जैसे ऑन करें एक बार दुक्क जैसी आवाज़ तो आ रही है, लेकिन कोई भी ना FM का साउंड आ रहा, ना इसमें ऑक्स का साउंड आ रहा, मतलब पूरी तरह से वैसे डेड है। लेकिन जैसे ऑन करते हैं उसमें एक तरह से साउंड तो आ रहा है, वैसे जैसे ऑन करने पे एक बार आता है, बाकी कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। पहले ये देखिए मैंने पावर कोड लगाई, एक बार तो देखिए स्पीकर अप डाउन करा इसने। बाकी मैं यहाँ पे इसमें दोस्तों ऑन होते वैसे तो FM चल जाता है, लेकिन जैसे CD का बटन प्रेस करते हैं तो ऑक्स चल जाती है। भाई ऑक्स चलेगी तो सीधी सी बात है, यहाँ पे जो ये ऑक्स वाली पिन है, इस पे उंगली लगाने पे या टच करने पे पी पी बोलेगा, मतलब एक तरह से नॉइज़ जो आती है वो वाली होएगी। देखिए अभी आवाज़ ही फुल कर देता हूँ मैं। ये देखिए, ये मैंने आवाज़ यहाँ फुल कर दी, ये बेस फुल कर दी, ट्रेवल फुल कर दी, और यहाँ पे सभी वॉल्यूम मतलब फुल है। ये देखिए अभी भी कुछ भी नॉइज़ नहीं है। ये देखिए अब CD से रिलीज़ किया FM पे से रिलीज़ किया CD पे, तो दोस्तों नहीं हो रहा कुछ भी। ये देखिए कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं है, यानी कि हमारे होम थिएटर के अंदर कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं आ रहा। और दोनों ही स्पीकर में बता रहा था कस्टमर कि भैया दोनों ही स्पीकर में कुछ रेस्पॉन्स नहीं आ रहा। मैंने देखा कुछ टूट फूट भी नहीं रहा, फूक नहीं रहा, कोई तार नहीं टूट रहा। उसने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं भाई लेके आओ, मैं कर दूंगा इसको ठीक। मैंने रखा, देखिए एक बार बस ऑन होने पे थोड़ा साउंड कर रहा है, बाकी कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों देखेंगे खोल के इसमें क्या समस्या होगी, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा समझाएंगे। बने रहें वीडियो को। अगर हमारे फेसबुक पेज या दोस्तों आप यूट्यूब चैनल पे नए हो तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब एंड लाइक फॉलो ज़रूर करना, और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको हर एक वीडियो का रोज़ नोटिफिकेशन मिलता है, क्योंकि हम एक वीडियो रोज़ पर डे डालते हैं। क्योंकि यहाँ कुछ ना कुछ नया रिपेयर होने आता है, नया फॉल्ट लेकर आते हैं, पूरा ट्यूटोरियल हम बनाते हैं। किसके लिए मेहनत करते हैं? आपके लिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों हर एक बंदा पैसे खर्च करके दोस्तों काम नहीं सीख सकता है, इसलिए हम दोस्तों बिल्कुल फ्री में अपने चैनल पे, अपने फेसबुक पेज पे काम सिखा रहे हैं, जो कि आप बिल्कुल फ्री सीख सकते हो। कोई आपको पैसा पे नहीं करना, वीडियो देख के पूरा स्टेप बाय स्टेप समझिए कहाँ से कैसे टेस्ट करना चाहिए। आप जैसे देखिए दोस्तों, मैं इसके पेज खोलता हूँ, इसके बाद आपको दिखाता हूँ, क्योंकि हमारा काम क्या है, बिल्कुल लाइव दिखाएंगे, जो होगा आपके सामने होगा। और हर तरह की रिपेयरिंग होती है हमारे यहाँ पे, लेके LED TV से मोबाइल तक की। मोबाइल का चैनल अपना अलग है, सारे होम थिएटर वगैरह सब कुछ, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ हम यहाँ पे पूरा ट्यूटोरियल देते हैं। ये देखिए दोस्तों PCB अभी बाहर नहीं आ रही है, कनेक्टर लग रहा है, वो थोड़ा अड़ रहा था, तो मैं यहाँ पे इस कनेक्टर को भी निकाल लेता हूँ। उसमें 2-4 पेज ही लिख रहे हैं, तो कनेक्टर तो दोस्तों हटा दिया। सबसे पहले ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना होता है, चेक सभी सप्लाई चेक करनी होती है। कौन कौन सी? सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि हमें, देखिए ये जो मेन कैपेसिटर है, ये वाले जो मेन कैपेसिटर लगे हुए हैं 2 बड़े वाले, इन पे से वोल्टेज टेस्ट करते हुए हमें ऑडियो सेक्शन, हमारा जो कार्ड है उस सेक्शन, मतलब ये सब वोल्टेज टेस्ट करनी होगी। वो कैसे कैसे? अब ये 2 कैपेसिटर लगे हैं, ये मेन सप्लाई के 2 कैपेसिटर हैं, तो हमें सबसे पहले इन पर वोल्टेज टेस्ट करनी होगी। और यहाँ पे कुछ पिने हैं, देखिए सप्लाई की पिन यहाँ पे भी दिखाई दे रही है। नहीं दिखाई दे रही तो हमें देखना है रेगुलेटर IC जो लगी है वो उसकी आउटपुट कितनी आ रही है। ये देखिए लिखा हुआ है साफ साफ, -12 वोल्ट ग्राउंड, +12 वोल्ट L इन GND R इन, इस तरह से। तो R इन और ग्राउंड और लेफ्ट इन, ये तो ये दोस्तों ऑडियो के हो गए, और ये प्लस वोल्टेज और माइनस वोल्टेज ये कहाँ के हो गए? ये हमारे सप्लाई के। और यहाँ पे देखिए R आउट, लेफ्ट आउट और ग्राउंड आउट, तो ये हो गए दोस्तों स्पीकर के साथ। सीधी सी बात है, उसके ऊपर सैटेलाइट के दिए गए हैं। चलो छोड़िए, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले ऐसी कंडीशन में हमें सभी टेस्ट करने होंगे, क्या? इसके वोल्टेज, कि हमारे जितने भी पिन आउट हैं इसमें से जो रिलीज हो रहे हैं वोल्टेज, वो सभी है कंप्लीट या नहीं। क्योंकि दोस्तों मेन चीज़ जो सोर्स होता है वो वोल्टेज ही होती है। वोल्टेज मतलब कितनी आनी चाहिए, कैसे आनी चाहिए, वो पूरा आपको डिटेल में बताएंगे। हम कैमरे को जल्दी सेट करते हैं आपके लिए, बिल्कुल पूरा सही तरीके दिखाते हैं। मल्टीमीटर को 200 वोल्ट DC पे सेट किया, ठीक है जी, क्योंकि कैपेसिटर जो होते हैं DC में होते हैं, पोलराइड कैपेसिटर होते हैं, ठीक है। तो हम इसकी बैक पैनल पे आते हैं जिधर सोल्डिंग हुई है। तो सबसे पहले कैपेसिटर पे चेक करेंगे, फिर दूसरे पे चेक करेंगे। अभी देखते हैं, पहले इस कैमरे को थोड़ा सही करता हूँ मैं, आपको जो बिल्कुल सही तरह से दिखे, मतलब कंफ्यूज मत होना दोस्तों, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे आपको। ये देखिए मल्टीमीटर 200 वोल्ट DC पे लगा है, क्योंकि कैपेसिटर में DC मिलती है, AC नहीं आती है भाई। AC तो हमारे डायोड पे आती है, डायोड से सीधा कैपेसिटर पे आती है, ये सभी को पता है, सप्लाई में यही होता है। देखिए पहले कैपेसिटर पे चेक कर रहे हैं, अभी कम दिखा रहा है,
दूसरे पे करते हैं। हाँ शायद ये ऑफ है दोस्तों, इसको ऑन करते हैं। ये देखिए अभी कोई वोल्टेज नहीं दिखा रहा। हाँ ऑन करते हैं, स्विच से ऑन कर दिया। अब देखते हैं दोबारा से चार्ज हो गया होगा। देखिए 27.0 यानी 27 आ रही है। और यहाँ देखते हैं 27.1 यानी कि वही 27 वोल्टेज, प्लस की 27 माइनस की 27 वोल्टेज प्रेजेंट है, दोनों वोल्टेज प्रेजेंट है। अब प्लस की 12 वोल्ट और माइनस की 12 वोल्ट चेक कर लेते हैं। यहाँ पे जो थी हमारी भाई जो ऑडियो सेक्शन के लिए और कार्ड के लिए जा रही है, प्लस की 12 वोल्ट माइनस के 12 वोल्ट, ये जरूर चेक करनी है हमें। देखते हैं ज़रा क्या करना होगा हमें। 3 शुरू की दोस्तों सप्लाई के, 3 लास्ट की दोस्तों अपनी ऑडियो की हैं। तो दोस्तों बीच वाली उसमें ग्राउंड थी, GND लिखा हुआ था, तो उस पर हम निगेटिव वाली प्रोब रखेंगे। पहली पे देखते हैं माइनस की 12.3 वोल्ट अवेलेबल है, फिर उससे तीसरी नंबर की। तो यहाँ पे तो दोस्तों वोल्टेज ही नहीं मिल रही है यहाँ पे, जबकि हमारी प्लस वोल्टेज होनी चाहिए थी, लेकिन देखिए माइनस वोल्टेज प्रेजेंट है। अब प्लस वोल्टेज क्यों नहीं मिल रही हमारी, वो चीज़ देखेंगे। हमारी माइनस वोल्टेज प्रेजेंट है और प्लस नहीं मिल रही, तो इससे भी हमें क्या होता है कि भाई हमारा फॉल्ट क्या बना। जब दोस्तों हमारा क्या होता है, ऑडियो सेक्शन जो होता है ये सिर्फ हमारा एम्पलीफायर सेक्शन है और ड्राइव सेक्शन, और सप्लाई तो इसी में इनबिल्ड है। अब ये हुआ दोस्तों, जब दोस्तों हमारा जो ऊपर सब वो लगा हुआ है ऑडियो बोर्ड, यहाँ पे 3 पिन है। देखिए शुरू की दोबारा से देख लीजिए, 3 पिन है। पहली पे लिखा है दोस्तों -12 वोल्ट, फिर ऊपर ग्राउंड, फिर देखिए दोस्तों +12 वोल्ट। देखिए माइनस, हम ग्राउंड पे माइनस प्रोब, अब प्लस वाली प्रोब दोस्तों माइनस पे रखें तो -12 वोल्ट दिखा रहा है, लेकिन जो +12 वोल्ट है उस पर वोल्टेज नहीं आ रही है। जो हमारे इंपोर्टेड जो होम थिएटर होते हैं उसके अंदर जो ऑडियो बोर्ड होता है उसमें -12, +12 और ग्राउंड, यानी कि 12 0 12 की सप्लाई चाहिए। अब उसमें से दोस्तों एक सप्लाई हमारी हमेशा कौन सी, +12 वोल्ट। और जब दोस्तों ऑडियो सेक्शन पे +12 वोल्ट ही नहीं जाएंगे तो दोस्तों सीधी सी बात है ऑडियो सेक्शन कहाँ से काम करेगा। ऑडियो सेक्शन काम नहीं करेगा तो दोस्तों ऑडियो नहीं आएगी और होम थिएटर बजेगा नहीं, सीधी सी बात है। तो दोस्तों क्या करेंगे, अब हम ट्रैक करेंगे क्यों नहीं आ रही इसमें 12 वोल्ट। तो ग्राउंड पे रखा, सबसे पहले ट्रैक किया हम, यहाँ पे एक रेगुलेटर लगा हुआ है 78 है। तो दोस्तों देखिए आउटपुट में चेक करें, इनपुट में भी चेक करें। इनपुट कौन सी होती है, पिन नंबर 1, लास्ट कौन सी होती है, आउटपुट की पिन नंबर 3। तो दोस्तों देखिए जहाँ से ये रेजिस्टेंस होके आ रही है, देखिए वहाँ तो वोल्टेज है, लेकिन जहाँ से रेजिस्टेंस पार हो रही है रेगुलेटर पे वहाँ नहीं आ रही है। ये देखिए इधरले वाले पे माइनस वोल्टेज 24-25 जा रही है, लेकिन अपना जो दोस्तों प्लस वाला रेगुलेटर लगा हुआ है, देखिए ये तो 7909 है, वो 7812 या 7912 है। 7912 क्या काम करता है, माइनस वोल्टेज, और जो हमारा 7812 होता है वो प्लस वोल्टेज कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे दोस्तों माइनस के तो कन्वर्ट हो रहे हैं, लेकिन प्लस की जो है दोस्तों वो रेजिस्टेंस ही यहाँ पे इसको रेगुलेटर को वोल्टेज नहीं दे पा रही है। तो रेजिस्टेंस से तो पहले आ रही है वोल्टेज, अभी आपको दिखाया, लेकिन रेजिस्टेंस से बाद में जो होके जाती है रेजिस्टेंस से रेगुलेटर पे वोल्टेज वो नहीं जा रही है। देखिए ये 2 रेजिस्टेंस लगी हुई है यहाँ पे, ये देखिए 2 रेजिस्टेंस लगी हुई हैं प्लस वोल्टेज के लिए, माइनस वोल्टेज। ये कहाँ से आ रही है, मेन कैपेसिटर से। एक कैपेसिटर प्लस का होता है, एक माइनस का होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने एक पे तो देख ली, एक पे नहीं आ रही है। जिस पे नहीं आ रही है उस रेजिस्टेंस को निकालते हैं, सबसे पहले टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे से टेस्ट कर लेते हैं। तो हमने रेजिस्टेंस निकाल दी, देखिए निकल गई आपके सामने। कलर कोड देखते हैं, ये देखिए ऑरेंज ब्लैक। तो ऑरेंज का क्या हुआ जल्दी बताइए, 3 तो 33। और अगला क्या है, ब्लैक 0, उसे हटा दीजिए, तो 33 ओम हुआ, क्योंकि दोस्तों उसके अंदर है, ये देखिए। पर लेकिन कोई भी वैल्यू नहीं आई, क्योंकि हमने देखिए कंटिन्यूटी मोड पे लगाया, उस पर ओम्स आने चाहिए थे। तो ये 33 ओम की रेजिस्टेंस थी, क्या कर रही है इसका, ये वोल्टेज इसे हमारी मतलब इसे एक सेट करके वोल्टेज देती है कि एक तरह से फ्यूज का काम कर रही है। तो हम दोस्तों यहाँ पे 60-70 ओम तक भी लगा सकते हैं। हमारे पास 47 ओम है, हमने ये लगा देते हैं। इसमें आप दोस्तों हाफ वाट, क्वार्टर वाट, 1 वाट, 2 वाट, 3 वाट लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इस पर इतना खास लोड नहीं होता है, मिली एम्पेयर में लोड होता है। बड़ी लगा रखी है किसी ने, कोई बात नहीं, हम छोटी लगा रहे हैं, उससे भी कोई दिक्कत नहीं है। मेन चीज़ है काम हमारा पूरा प्रॉपर होना चाहिए, वोल्टेज प्रॉपर मिलने चाहिए, उसमें लोड की कोई दिक्कत नहीं है। लोड कहाँ पे डिपेंड करता है, आउटपुट पे। जैसे हमारे स्पीकर की आउटपुट होती है, उसमें जो रेजिस्टेंस लगी होती है वो हमें वही वैल्यू की लगानी है जो आपने निकाली है, वो उस पर डिपेंड करता है। लेकिन जो कोई दोस्तों छोटी मोटी चीज़ को चलाने के लिए लगा रखा है, जैसे ऑडियो बोर्ड है, तो उसमें तो दोस्तों कोई लोड अप डाउन का कोई दिक्कत ही नहीं है, या तो चलेगा या नहीं चलेगा। तो दोस्तों हमने ये रेजिस्टेंस को यहाँ पे सोल्ड कर दिया है, ठीक है। इसके एक्स्ट्रा पिन को काटेंगे, फिर वोल्टेज टेस्ट करेंगे, वोल्टेज आते हैं नहीं आते हैं। तो यहाँ पे अभी देखेंगे इसकी
पिनों काट दें। मैंने दूसरा कटर ले लिया है, वायर कटर ले लिया मैंने, यहाँ STP पर दूसरा वाला नहीं लिया है। तो चलो कोई बात नहीं, कोई सब ले सकते हो, कटिंग होनी चाहिए। अब फिर से वहीं 200 वोल्ट पे ले आते हैं मल्टीमीटर को, DC पे फिर से चेक करते हैं प्लस वोल्टेज प्रेजेंट हुए नहीं हुए फिर भी देखेंगे, कभी रेगुलेटर ख़राब हो। चलो इसे काट ही लेते हैं जड़ से, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो कट गया बिल्कुल। अब फिर से चेक करेंगे, प्लस वोल्टेज 12 और -12 आया नहीं, यानी ग्राउंड पे वहीं रख के, अभी 20 पे लगाई थी, सॉरी हमने 200 पे लगानी थी। ये देखिए 26 पॉइंट कुछ वोल्टेज आ गए हैं, और देखिए माइनस के 26 भी आ रहे हैं, प्लस के 26। अब आउटपुट में देख रहे हैं, ये देखिए दोस्तों 12.6 और देखिए प्लस के वोल्टेज, और यहाँ देखिए माइनस के वोल्टेज। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए प्लस के वोल्टेज, देखिए दोस्तों दोनों वोल्टेज आ गए, प्लस के वोल्टेज माइनस के वोल्टेज। तो दोस्तों हमारे सप्लाई तो हो गई ओके। अब जरा एक बार क्या करेंगे, पिन को लगा के कनेक्टर को टेस्ट कर लेंगे, अगर चलता है तो ठीक है, नहीं चलता फिर ऑडियो बोर्ड पे चलेंगे। क्या समस्या है, कभी ऑडियो बोर्ड में टोन ख़राब हो, क्या पता उसका कनेक्टर गल रहा हो, या फिर उसका दोस्तों ओपन हो कोई तार, वो देखेंगे, कोई बात नहीं। अब पहले क्या कर लेते हैं, 1-2 पेच लगाते हैं, इसको टेस्ट करते हैं, चलता है ठीक है, नहीं चलेगा तो फिर भी करेंगे, करके तो जाएंगे दोस्तों, होकर तो जाएगा, ऐसा कोई फॉल्ट नहीं है दोस्तों, होगा नहीं। ये देखिए दोस्तों हमिंग आ रही है, इस पर मैं जैसे हाथ लगाऊँ थोड़ी थोड़ी आ रही है। अब जल्दी से मैं इसे पैक करता हूँ, आपका समय बिल्कुल वेस्ट नहीं करूँगा। यानी कि इसका हमें अनुभव हो गया कि ये दोस्तों चल गया, क्योंकि जैसे ही हम ऑक्स पे हल्का सा हाथ रख रहे हैं तो पी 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 यानी कि हमिंग आ रही है, नॉइस आ रही है। इससे हमें ये प्रतीत होता है कि हमारा सेट ओके हो चुका है। जब दोस्तों ऑडियो बोर्ड पे हमारी वोल्टेज प्रेजेंट हो गई पूरी, तो दोस्तों सीधी सी बात है वो चलना चाहिए। अब हमारी वोल्टेज पूरी प्रेजेंट है, अभी हम इसमें कोई सॉन्ग प्ले वगैरह करके देखेंगे कि ये चलता है या नहीं चलता है। तो यहाँ पे हमने 1-2 पेच लगा लिए फ़िलहाल टेम्परेली टेस्ट करने के लिए। देखिए यहाँ पे नॉइस आ रही है, जैसे मैं इस पर उंगली लगा रहा हूँ, तो मैं कोई सॉन्ग प्ले करता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ। देखा आपने दोस्तों, इस तरह से हम सप्लाई को मेजर करते हो, मतलब पूरी टेस्ट करते जाइए 1 बाय 1। हमारी जब तक सभी वोल्टेज ओके नहीं होंगी, जब तक दिक्कत आती रहेगी। अब ये रेजिस्टेंस ख़राब क्यों हुई, ख़राब होने का दोस्तों रीज़न हो सकता है काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो जाती है, उसकी वजह से भी हो जाती है, या किसी वजह से कोई झटका लग गया हो बिजली का मंदी तेज़ की वजह से, उससे भी हो जाती है, या किसी ने इसमें पहले उसने रिपेयर करा हो, कस्टमर ने मतलब खुद ही करा हो, कुछ ना कुछ उंगलबाजी कहीं इस पर कोई पिन टच हो गई हो, उसकी वजह से ख़राब हो गया हो, या कुछ भी मतलब एक रीज़न हो सकता है जिस वजह से ख़राब हुआ, जो मैंने आपको बताई हैं। तो दोस्तों मैं इसकी ऑक्स वाली ये पिन जो है इसको लगा रहा हूँ मोबाइल में, और आपको पूरा दिखाता हूँ। मैंने लगा दी है, ये देखिए स्पीकर चल रहा है। देखिए आपको थोड़ा इसमें सही नहीं दिख रहा, मैं आवाज़ को भी सही तरीके से बढ़ा कर रहा हूँ। देखिए ये देखिए दोस्तों, ठीक है, ये देखिए बेस ट्रबल काम कर रहा है। ये देखिए दोस्तों स्पीकर देख लीजिए अपने सामने, देखिए ये देखिए पंच खूब बढ़िया आ रहा है, देखिए ठीक है दोस्तों। ये देखिए बंद करके चालू करते हैं, डायरेक्ट है ये, मतलब ऑडियो इसकी डायरेक्ट होती है, क्योंकि इसमें CD और FM का ऑप्शन होता है। अंदर को छोड़ोगे तो CD यानी कि ऑक्स, बाहर को छोड़ोगे तो FM। देखिए FM भी और CD दोनों चल रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, ये देखिए सेट हमारा पूरी तरह से ओके, दोनों साइड इसके अब बिल्कुल फिट है। ये हमारी दूसरी साइड भी चल गई है दोस्तों, हमारा पूरा सेट रेडी हो चुका है। हमने आपको पूरा ट्यूटोरियल बता दिया, सिर्फ एक रेजिस्टेंस खराब हो जाने की वजह से इतना बड़ा फॉल्ट रहा था। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है दोस्तों, शेयर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, बहुत खुश।